Hello students, a very very good afternoon to all of you. Welcome to Unacademy. This is the second part of this class on important debut novels in English literature. This is part 2, okay? This is the second part. Yes, so this is part 2 of the class of important debut novels. So yesterday I have covered up some important novels and today we will discuss some more, right? Okay, so yes, good afternoon, Umed, Ghazi, Shravani, Lesana, good afternoon, everybody, welcome. Okay, so before starting, I want to give you a brief introduction about myself. So, my name is Brishti Mukherjee. I have qualified NTA UGC NET exam in English Literature 3 times and West Bengal SET examination. I have 10 months of teaching experience. I have also taught in NPTEL online course from IIT Madras 3 times. So that is all about myself. Now I will talk to you about Unacademy. So Unacademy, as you all know, it is the largest learning platform in India. So if you want to access Unacademy, then first of all, you need to download Unacademy Learning app from Google Play Store. And then you should click on the category of NTA UGC NET. Yes, Manju, good afternoon, welcome. And if you want to take subscription, then you can go for 12 months or 24 months subscription plan. If you use my referral code BRISHTI10, you will get 10% discount in your overall price. And also, as per the new initiative of Unacademy, you can also use my referral code to unlock your free classes. Okay, so please do that. Yes, Ajit, good afternoon, welcome. Kanchan, good afternoon, welcome. So another thing is that the upcoming batch for NTA UGC NET will start very soon. So please take your subscription as early as possible. And using my referral code, you can get access to the classes of all these top educators. And another thing is that the price hike has been extended by a week. So please take your subscription as early as you can. And this is my profile on Unacademy Learning app. So please click on the follow button so that you will be notified every time I will post a new class. Yes, Sonali, good afternoon. Ha, Kanjan, main theek hu. Aap kaise ho? Ha, Manju, aaj sahi time par aage. Ha, aaj ekdam perfect timing. So, chalo, theek hai. All of you who are here in my class, I am again requesting, please don't forget to like it and share it with your friends so that many more students can join. Okay. And these are the links of the two Telegram channels. Main har class mein bata rahi hu. To abhi tak jinhone is Telegram channel ko join nahi kiya, wo zarur join kar lena. Theek hai, taki aapko sari classes ki notifications mile. Yes, Rupali, good afternoon. अच्छा कंचन मस्त है चलो ठीक है सो आप दोनों आप सभी इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना ठीक है एंड ओके सो लेट्स बिगिन तो कल हमने ये सारी नॉवेल्स की बात की थी एडवेंचर्स ऑफ ब्रॉडरिक रैंडम मैगी ओके नॉर्दंगर एबी ये सारी नॉवेल्स हो चुके थे विवियन ग्रे सोरोज ऑफ यंग वर्डर ईस्ट प्रॉब्लम फैनशॉ then Mary a Fiction, then Black Beauty, then Adam Bede, Almayer's Folly, Time Machine, okay, Pickwick Papers, ये सब हो गए थे, Lisa of Lambeth हो गए थे, Budden Brooks भी हो गए, Madame Bovary भी complete, और Where Angels Fear to Tread हो गया, The Voyage Out हो गया, हाँ, तो यहाँ तक हो गया था, Voyage Out तक, right? Okay. सो आज हम स्टार्ट करेंगे मैन विद इन से ओके सो आज का पहला यू नो पहला पार्ट है और टोटल नॉवेल नंबर 19 ओके सो द मैन विद इन से आज हम स्टार्ट करेंगे सो मैन विद इन इट इज पब्लिश्ड इन 1929 ओके सो द टाइटल इज वेरी इंटरेस्टिंग राइट मैन विद इन तो हमारी अंदर का जो पर्सनालिटी है अनकॉन्शियस माइंड सबकॉन्शियस माइंड भी उसे कह रहे हैं द मैन विद इन published in 1929
यस सो काफी सारे स्टूडेंट्स हैं. ओके सो मैन विद इन इट इज अ नॉवल रिटन बाय ग्राहम ग्रीन. सो ग्राहम ग्रीन्स नॉवल्स आर बेसिकली फेमस फॉर द सेटिंग्स. तो सेटिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ग्राहम ग्रीन्स के नॉवल्स का. द प्लूम्ड सर्पेंट्स, द हार्ट ऑफ द मैटर. ओके दीज आर सम ऑफ द इंपॉर्टेंट नॉवल्स. यस रूबी गुड आफ्टरनून, वेलकम. सो द मैन विद इन इज द डेब्यू नॉवल ऑफ ग्राहम ग्रीन. सो फ्रांसिस एंड्रयूज इज द प्रोटैगनिस्ट. ओके अ रिलक्टेंट स्मगलर. वो स्मगलर है लेकिन वो रिलक्टेंट है. वो स्मगलर बनना नहीं चाहते थे लेकिन समहाउ उसे बनना पड़ा. दैट इज व्हाई ही इज रिलक्टेंट. फ्रांसिस एंड्रयूज इज द प्रोटैगनिस्ट, अ रिलक्टेंट स्मगलर. यस गौतम गुड आफ्टरनून, ईश्वर गुड आफ्टरनून, वेलकम. ओके सो फ्रांसिस एंड्रयूज इज द प्रोटैगनिस्ट, अ रिलक्टेंट स्मगलर. Now he is fleeing smugglers after a battle with officials and comes to Elizabeth's cottage. So he is fleeing with some other smugglers after a battle with officials. Okay, so कुछ problems हुआ था officials के साथ, तो उसके बाद वो सब लोग भाग रहे थे other smugglers के साथ. ठीक है. So he is fleeing with other smugglers after a battle with officials and comes to Elizabeth's cottage. Elizabeth's cottage पर वो आ गए. Elizabeth lives alone and Andrew starts protecting her. So Elizabeth is living in the cottage alone. Her husband maybe has already died. So yes. Hello Ghazi, good afternoon. So Elizabeth lives alone in her cottage. Maybe her husband has already died. So Andrew starts protecting her. Andrew feels sympathy for this girl and he starts protecting this girl. Okay. Then there is a trial in the court of the smugglers. So, smugglers ka ek trial hua tha iske baad. Wo sab log bhag rahe the after a battle with officials. So maybe some cases were launched and there was a trial in the court of the smugglers. Then what happened? They decides to take revenge on Andrews and attacks Elizabeth. Attacks Elizabeth. So उन सारे smugglers ने जिसके against में case launch हुआ था, तो उन सब ने decides to take revenge on Andrews. So they basically think that Andrews is the main culprit. Andrews has told the whole thing to the police. That is why they were searching us. They were chasing us. So that is why these people, the other smugglers, they decide to take revenge on Andrews and attacks Elizabeth. Okay. So as they come to know that Andrews is protecting Elizabeth, maybe Andrews loves Elizabeth somewhere. So they decide to take revenge on Andrew and that is why they decide to harm Elizabeth. Okay, later what happens that when Andrews returns, he finds that she has killed herself after being attacked by the smuggler. So Elizabeth has committed suicide. Okay, double good afternoon. Hello, theek hai. So he finds that she has killed herself after being attacked by the smuggler. So finally Elizabeth commits suicide and Andrew takes the blame on himself. So Andrew finally laments and Andrew believes that because of my sake, Elizabeth is killed. Okay, so I can't protect her from all sorts of danger. So Andrew takes the blame on himself. So that is the main plot. And the title of this novel is taken from Religio Medici. Okay, The Man Within. This title is taken from the work Religio Medici. So Religio Medici ka English translation aapko maine batai thi, Religion of a Doctor. Right? Thomas Brown ka work hai, Religion of a Doctor. And written by Thomas Brown, right? So Thomas Brown ka jo work hai Religio Medici, usme se ye title draw kiya gaya, The Man Within. So how Andrews is at heart, that is actually revealed. So maybe Andrew is a smuggler, but Andrew is not in that sense a bad man. He has some kind of morality. That is why he takes the blame on himself. That yes, I am responsible for Elizabeth's death. Yes. So that is the thing. Hello, moving on to next novel. That is This Side of Paradise.
This Side of Paradise, published in 1920. This Side of Paradise. Okay. This is a novel written by, this is the debut novel of F. Scott Fitzgerald. Fitzgerald को आप सभी जानते हो, very famous work के लिए, The Great Gatsby. Right? So, yes, The Great Gatsby. So, it is his most famous novel. So, F. Scott Fitzgerald का debut novel था, This Side of Paradise. Right? It is his debut novel, This Side of Paradise. And it talks about the morality of the youth after World War I. So, this side, which means the other side. So, World War I के बाद का जो devastating, you know, destroyed जो condition है, dilapidated condition है world का, उसमें भी कुछ morality था, कुछ group of young people का, तो उसका, उसके बारे में Fitzgerald ने कहा है इस novel पर, this side of paradise, कि इसका एक अलग सा side भी है, ठीक है, that is the thing, so the other side in that sense, yes. So, it talks about the morality of the youth after World War I. And the title is taken from Rupert Brooke's novel Tahiti. Okay. Rupert Brooke's novel Tahiti se ye title liya gaya hai. So, who is the protagonist? Emory Blaine. Emory Blaine is the protagonist. Blaine is a student of Princeton University. So, university student is the protagonist. That is why it is talking about the morality of the youth. Okay, so naturally a young student is the protagonist. Okay, how can we get PDF of this lecture? Ishwar, YouTube ka lecture ka to PDF nahi hai. Aap screenshot le sakte ho, baad mein apni copy par note kar lena. Ya fir aap recordings dekh karke aapko note down karna hoga. YouTube ka to PDF as such available nahi hai. Theek hai, special class ka PDF mil jata hai, lekin YouTube mein thoda mushkil hai. तो मैं सजेस्ट करूंगी कि आप अपने खुद के नोट्स बनाओ, ठीक है, तो आप इस क्लास चलते चलते भी आप लिख सकते हो या फिर आप स्क्रीनशॉट लेकर बाद में भी नोट डाउन कर सकते हो, ठीक है. ओके, सो एमोरी ब्लेन इज अ स्टूडेंट ऑफ प्रिंसटन यूनिवर्सिटी एंड देयर आर 3 पार्ट्स एंड 2 बुक्स, राइट. सो द रोमांटिक इगोइस्ट एंड द एजुकेशन ऑफ अ पर्सोनेज, 3 पार्ट्स एंड 2 बुक्स, सो 3 सेक्शंस है लेकिन बुक्स है 2. So, 2 books ka title kya hai? The Romantic Egoist is the first book and The Education of a Personage, this is the second book. Right? So, dono books mein divided hai novel, lekin 3 sections hai. Theek hai? 3 parts hai. So, talking about Emory Blaine and you know, his life, his sense of morality, that is the thing of this novel. Okay? Moving on to next work, that is Soldier's Pay. Soldier's Pay, published in 1926. Soldier's Pay, published in 1926. Okay. So, Soldier's Pay is the debut novel written by William Faulkner. Aap sabhi William Faulkner ko jante ho, jis novel se, Sound and the Fury. Right? Sound and the Fury is the most famous novel. Title is taken from Macbeth. As I Lay Dying, is another novel. So, these are some of the masterpieces of Faulkner, right? So, Soldier's Pay is his debut novel. Utna famous nahi hai, lekin important hai. Kyun important hai? Kyunki this is the only novel which is not set in Yokna Patawa country. So, you all know that William Faulkner has created, for example, jaise R.K. Narayan ka fictional country hai Malgudi, Thomas Hardy ka hai Wessex. Right. Similarly, Faulkner ने भी एक imaginary location create किया था, जिसका कि नाम था Yokna Patawa. Yokna Patawa, basically Mississippi पर, ठीक है? तो Yokna Patawa जो country था, ये एक fictional place था, जो William Faulkner ने create किया, ठीक है? तो ये एक ऐसा novel है, this novel Soldiers पे. Almost all of his novels are set in Yokna Patawa country, but only this novel is not set in this particular location. Okay, so, ये आपका question में आ सकता है कि William Faulkner की कौन सी ऐसी novel है जो Yokna Patawa country में set नहीं हो? तो ये होगा Soldiers पे, उसका जो debut novel था. ठीक है? So, this novel is not set in Yokna Patawa country. So, remember that. It deals with the return of an aviator after the World War I, escorted by a veteran of the war and a widow. So, as it is talking about the World War time, okay, so that is why the title is also saying Soldier's Pay.
सोल्जर्स को ही पे करना पड़ता है, सोल्जर्स को ही सफर करना पड़ता है एट द एंड ऑफ द वॉर। सो यहाँ पर क्या दिखाया जा रहा है कि एक एविएटर है, ठीक है, एक एविएटर है जो वर्ल्ड वॉर के बाद जो वापस आ रही है अपनी कंट्री में या फिर अपनी लोकेलिटी पर, एंड ही इज एस्कॉर्टेड बाय द वेटरन ऑफ द वॉर एंड ऑल्सो अ विडो। नाउ हु इज दिस विडो? ही इज हर हस्बैंड इज ऑल्सो डाइड इन द वॉर। सो शी एंड द वेटरन ऑफ द वॉर दे आर एस्कॉर्टिंग दिस पर्सन, दिस एविएटर टू हिज लोकेलिटी। नाउ द एविएटर इज सीवियर, हैज सीवियर हेड इंजुरी विच लीड्स हिम टू परपेचुअल साइलेंस एंड ब्लाइंडनेस। सो इट इज टॉकिंग अबाउट हाउ द सोल्जर्स आर सफरिंग। सोल्जर्स हैव टू पे, सो पे हियर मीन्स दे हैव टू यू नो सफर अलॉट आफ्टर द वॉर। सो वॉर के टाइम पर सिर्फ सोल्जर्स ही सफर करते हैं ना, जो जो मतलब वॉर क्रिएट करता है उसका कुछ नहीं होता, जो जो पॉलिटिकल फोर्सेस होते हैं उसका कुछ नहीं होता, लेकिन जो सोल्जर्स होता है उसको सफर करना। तो इस नॉवल का भी यही मेन मोटो है, मतलब मेन थीम है इन दैट सेंस। ओके, सो फॉकनर इसमें दिखाना चाहते हैं कि एक एविएटर है जो वर्ल्ड वॉर के बाद अपने घर वापस आ रहे हैं, लेकिन वो मतलब पूरी तरह से ठीक नहीं है। ही हैज सीवियर हेड इंजुरी, ही सीवियरली वाउंडेड, एंड दिस डैमेज लीड्स हिम टू परपेचुअल साइलेंस एंड ब्लाइंडनेस। सो ही हैज अ प्रोलॉन्ग टर्म इफेक्ट ऑफ दिस डैमेज। ओके, सो ही हैज बीन साइलेंट विच मीन्स दैट ही हैज ऑलमोस्ट डम एंड ही इज ऑल्सो ब्लाइंड। So that is the impact of a soldier. He is alive, but he is suffering so much, right? He cannot come back home in the normal way. Rather, he needs to be escorted by some people, and he is severely wounded, right? So it leads him into perpetual silence and blindness. So that is the novel of Soldier's Pay, okay, written by William Faulkner. Okay. Next is Decline and Fall. Okay, Decline and Fall, published in 1928. अच्छा, तो मैं एक और बात बता दूँ आपको क्लास के बीच में ही, बहुत सारे स्टूडेंट्स अभी हैं, जो एक अनाउंसमेंट है कि थर्सडे विच मीन्स टुमारो एंड फ्राइडे, सो 31st दिसंबर एंड 1st जनवरी, ठीक है, ये दो दिन हमारी यू नो अनअकैडमी ने हमको छुट्टी दिया, ठीक है, तो इसलिए ये दोनों दो डेट्स में कोई लाइव क्लासेस नहीं होगी यूट्यूब पर, ठीक है, नो लाइव क्लास ऑन यूट्यूब, लेकिन आपको रिकॉर्डिंग्स मिल जाएगा, ठीक है, आप रिकॉर्डेड वीडियोस देख सकते हो, और इसी टाइम पर रिकॉर्डेड वीडियो प्रीमियर किया जाएगा, ठीक है, तो कल आप 3 PM पर देख सकते हो रिकॉर्डेड वीडियो, और फ्राइडे भी आप 3 PM पर रिकॉर्डेड वीडियो देख सकते हो, ठीक है। तो ये मैं क्लास के बीच में ही बता रही हूँ क्योंकि अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, तो हाँ, तो कल 31st दिसंबर एंड 1st जनवरी हम सारी एजुकेटर्स का छुट्टी है, अनअकैडमी ने हमें छुट्टी दिया, ठीक है, तो आप लोग रिकॉर्डेड क्लास देख सकते हो, ठीक है, नो लाइव क्लास नहीं होगी, लेकिन रिकॉर्डेड क्लास आप देख सकते हो। आज ही मैंने रिकॉर्डेड क्लास भेज दिया है अनअकैडमी टीम को, तो वो अपलोड कर देगा। थर्सडे एट 3 PM आप रिकॉर्डेड क्लास देख सकते हो, एंड फ्राइडे एट 3 PM आप रिकॉर्डेड क्लास देख सकते हो, ठीक है, यस यस, ओके। सो अनदर थिंग इज दैट एज इट इज अ रिकॉर्डेड क्लास, सो मे बी मैं आप लोगों से इंटरेक्ट नहीं कर पाऊंगी, इसीलिए अगर कोई भी कन्फ्यूजन रहे, कोई भी क्वेश्चन रहे, डाउट्स रहे आपका इन दोनों क्लास से रिलेटेड, तो आप मुझे पूछ सकते हो टेलीग्राम पर, ठीक है, हाँ, यस, ओके, हैप्पी न्यू ईयर इन एडवांस टू ऑल ऑफ यू। और सेम टाइम आप 8 PM पर भी मेरे रिकॉर्डेड क्लासेस देख सकते हो उस चैनल पर, लेट्स क्रैक NTUGC नेट चैनल पर, ठीक है, तो यही बतानी थी। तो मेरी नेक्स्ट लाइव क्लास आप लोगों के साथ होगा सैटरडे में, ठीक है, सैटरडे में लाइव क्लासेस फिर होगी, मैं रिकॉर्डिंग भेज दूंगी आप सबको, ठीक है, और स्पेशल क्लास शायद एक होगा बीच में, तो अगर स्पेशल क्लास मैंने अभी स्केड्यूल पोस्ट नहीं किया, अगर मैं लूंगी स्पेशल क्लास तो मैं आपको बता दूंगी, ठीक है, अदरवाइज यूट्यूब पर लाइव क्लासेस नहीं हो, ओके, यस, थैंक यू सो मच। सो कमिंग बैक टू द टॉपिक, डिक्लाइन एंड फॉल, पब्लिश्ड इन 1928, हाँ, सबको एडवांस हैप्पी न्यू ईयर, ओके, सो डिक्लाइन एंड फॉल रिटन बाय इवलिन वा, ओके, इट इज रिटन बाय इवलिन वा, एंड द अर्लियर टाइटल वॉज द टेम्पल एट थैच, दिस वॉज द अर्लियर टाइटल द टेम्पल एट थैच, एंड द टाइटल इज टेकन फ्रॉम एडवर्ड गिबन्स वर्क
The Decline and Fall of Roman Empire and Oswald Spengler's work, The Decline of the West. So, dono work se title influenced hai. Okay. So, one work is, you know, The Decline and Fall of Roman Empire, jo Edward Gibbon ka historical work tha. और नेक्स्ट इज ऑस्वर्ड स्पेंगलर्स द डिक्लाइन ऑफ द वेस्ट. तो इन दोनों वर्क से इन्फ्लुएंस्ड है इसका टाइटल डिक्लाइन एंड फॉल. मैम दो दिन में क्रिकेट गेम खेलूंगा. अच्छा ठीक है चलो आप कुछ भी करो एंजॉय करो ठीक है. सो ऑस्वर्ड स्पेंगलर्स द डिक्लाइन ऑफ द वेस्ट. ओके सो इन दोनों वर्क से टाइटल इन्फ्लुएंस्ड है. सो द मेन प्रोटैगनिस्ट इज पॉल पेनीफेदर. ही इज अ थियोलॉजी स्टूडेंट. ओके so Paul Pennefeather is a theology student. He is a very good student, but what happens that he falls victim to the drunken people of Bollinger Club, right? So Pennefeather falls victim to some drunken people. So he has been fall into some bad companies in that sense. So he has been engaged with the drunken people of Bollinger Club. तो ये एक notorious club था उस time का. तो Bollinger Club की Bollinger Club, okay. So Bollinger Club की जो members थे उनके साथ Paul Pennefeather ने अपने आप को involve कर लिया था. ठीक है okay. So उसके बाद क्या हुआ. Falls in love with the mother of one of his pupils, a widow called Maggot Best. So gradually Pennefeather is getting corrupted. So Pennefeather finally falls in love with the mother of one of his pupils, a widow called Maggot Best. Okay, Maggot Best is the name of the widow. He is hired by her as a tutor of her son. So Maggot Best ne inko, as he is a very good student, to Pennefeather ko hire kiya tha tutor ke liye. Apne son ko padhane ke liye unhone hire kiya tha. लेकिन Pennefeather has fallen in love with that lady. She is a widow. Okay. Now Pennefeather, Paul Pennefeather wants to marry her, but arrested on the wedding day and sent to prison for 7 years, as it is an illegal act, right? It is not approved by the society. So he is arrested on the wedding day and is sent to prison for 7 years. Now he decides to resume his study again. He decides to he realizes his mistake and now he decides to resume his study. So he grows a heavy mustache he has grown so that he can he can look like a kind of scholar. Okay, in that sense he grows a heavy mustache, and very peculiarly the novel ends where it started. So the novel ends with again the scene where Paul Pennefeather is studying theology and he is gradually he is listening to the all kinds of sounds and vulgar songs from the Bollinger Club, and again he is going to Bollinger Club to enjoy. Okay. So isme isi tarah novel end ho raha hai. Ends where it started. So it is actually a kind of circumlocution. So jahan se shuruaat hui text ka wahin par hi aakar एंड हो रहा है कि फिर से पॉल पेनीफेदर अपनी पढ़ाई को स्टार्ट कर रहे हैं और फिर से बॉलिंगर क्लब के मेंबर उसे प्रोवोक कर रहे हैं इन दैट सेंस. सो ही इज अगेन अट्रैक्टेड टू दोज वल्गर पीपल. ओके दैट इज द थिंग. अच्छा सभी ने मुझे न्यू ईयर विश किया. अच्छा धनश्री यस एब्सोल्युटली वेरी हैप्पी न्यू ईयर टू ऑल ऑफ यू. ऑल द वेरी बेस्ट. ओके नेट सेटर जन्य कौन लेखक बई भलो ये तो প্রথম বলা খুব মুশকিল কোন লেখকের বই ভালো, কারণ মোটামুটি গাইডবুক বাজারে যা আছে সবই ঠিকঠাক আছে, কিন্তু ব্যাপার হচ্ছে যে ওই যে আমি সবসময় যেটা বলি যে কোশ্চেন অ্যান্সারে প্রচুর ভুল থাকে. কোশ্চেন হয়তো ঠিক থাকে কিন্তু উত্তর যেটা দেওয়া থাকে সেটা অনেক গোলমাল হয়। তুমি যে বই কেন না কেন একটু সাবধানে পড়ো, ঠিক আছে? দ্যাট ইজ দ্য থিং. তো এমনি ভালো বই বলতে কিছু নেই, গাইডবুক বাজার চলতে যা আছে সবই মোটামুটি একই লেভেলের, কিন্তু একটু খেয়াল করে পড়তে হবে এই যা. Okay, that is the thing. Okay, so yes, Happy New Year, Ruby. Happy New Year, Ghazi, Kanchan, Thanasri. Acha, sabko Happy New Year in advance. Yeah? Okay, so Gautam Bangali, Ruby o Bangali, great. Okay, yes. So moving on to next topic. Sorry, next work, that is The Hotel, published in. मैम समझ में नहीं आया आप अपने क्या बोल दिया.
नहीं कांचन, मैं एक्चुअली गौतम को बोल रहा था, वो बंगाली है तो मैं उसे बंगाली में ही आंसर दे रहा था, ऐसी कोई बात नहीं। गौतम पूछ रहे थे कि नेट सेट के लिए कौन सा बुक बेस्ट है, तो मैं जो आपको बता रही थी उसी वो सेम थिंग मैंने उनको भी बताया कि एज सच कोई एक बुक नहीं है जिसमें से आप पढ़ सकते हो, तो कोई भी बुक आप ले सकते हो लेकिन थोड़ा ध्यान देकर पढ़ना, यही मैं बता रही थी। यस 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 यस, मैंने एक्चुअली आपको मैंने बहुत बार बोला है ये बात, राइट? तो नेट सेट का कौन सा बुक अच्छा है, तो इसलिए गौतम ने मुझे बंगाली में पूछा तो मैं बंगाली में ही आंसर दे रही थी। अच्छा लगता है बंगाली बोलने में क्लास में। ओके, रूबी हैज ओनली अंडरस्टूड, नथिंग नथिंग सीरियस, ओके नथिंग सीरियस, ओके। तो चलो नेक्स्ट इज द होटल पब्लिश्ड इन 1927। ओके, द होटल पब्लिश्ड इन 1927। The Hotel is also a novel written by Elizabeth Bowen. Elizabeth Bowen का novel है Hotel. Okay, yes. So a group of British tourists visited Italian Riviera during the 1920s. Okay, so a group of British tourists visited Italian Riviera. So Italian Riviera is actually a kind of tourist spot in Italy. So a ग्रुप ऑफ ब्रिटिश टूरिस्ट ने वहां पर विजिट किया ड्यूरिंग द 1920s, ओके, एंड द होल नॉवेल इज टॉकिंग अबाउट द सोशल एंड इमोशनल रिलेशनशिप्स दैट डेवलप अमंग द रेसिडेंट्स ऑफ द एस्टैब्लिशमेंट। तो एक ग्रुप ऑफ टूरिस्ट वहां पर गया रिवियरा पर, ठीक है, एंड इट इज टॉकिंग अबाउट हाउ यू नो द रिलेशनशिप्स डेवलप्ड बिटवीन देम एंड ऑल्सो द पीपल हु आर द रेसिडेंट्स ऑफ दैट प्लेस। सो टूरिस्ट के साथ उन प्लेस का जो ओरिजिनल जो रेसिडेंट्स है, जो हमेशा के लिए रहता है वहाँ पर रिवियरा पर, तो उनका किस तरीके से इंटरेक्शंस हुआ, सोशल एंड इमोशनल रिलेशनशिप्स डेवलप किया, तो इसी के बारे में है ये नॉवल द होटल। सो होटल इज एसोसिएटेड विथ ट्रैवलिंग, राइट? सो इट इज अ ट्रैवलॉग इन दैट सेंस, यस, ओके। ओके, सो दैट इज द थिंग दैट इज अबाउट द होटल। ओके, नेक्स्ट इज डैंगलिंग मैन, वेरी इंटरेस्टिंग टाइटल, राइट? डैंगलिंग मैन, अ मैन हु इज डैंगलिंग विच मीन्स हैंगिंग इन दैट सेंस, पब्लिश्ड इन 1944। ओके, सो डैंगलिंग मैन पब्लिश्ड इन 1944। So, Dangling Man is a novel written by Saul Bellow. Written by Saul Bellow. The protagonist is an unemployed young man named Joseph. So, Saul Bellow has written, Saul Bellow ka ye debut novel hai, Dangling Man. And it is written, the protagonist is an unemployed young man named Joseph. So, you can imagine that he is a very depressed or a very frustrated young man in that sense, right? Because he is unemployed, so he has a kind of concern in his life. As he is unemployed, so he has frustration, he has depression, right? And Saul Bellow is basically an American Canadian writer, okay? Saul Bellow, American Canadian writer. And Saul Bellow has, for his literary work, she has also received Pulitzer Prize. He has also received Pulitzer Prize. He has also received Nobel Prize. Okay? And the very famous work of Saul Bellow is Adventures of Augie March. Aapne shayad naam suna hoga. Adventures of Augie March. Okay. This is his most famous work, Saul Bellow ka. और भी कई सारे वर्क है, सीज द डे, हम्बोल्ड्स गिफ्ट, यस दिस इज अनदर इम्पोर्टेंट वर्क, हम्बोल्ड्स गिफ्ट, सीज द डे, जो कार्पेडियम का थीम था, हम्बोल्ड्स गिफ्ट, राइट? सीज द डे, ओके, दीज आर ऑल हिज इम्पोर्टेंट वर्क, सीज द डे, ओके, सो दैट इज ऑल अबाउट सॉल बेलो। तो कमिंग बैक टू दिस वर्क डैंगलिंग मैन, ये जो वर्क है ये डायरी फॉर्मेट में लिखा गया, ठीक है, यस, ये डायरी फॉर्मेट में लिखा गया। यस तुहिन, गुड आफ्टरनून, ये डायरी फॉर्मेट में है, ठीक है।
एंड इट इज टॉकिंग अबाउट द यू नो फीलिंग्स ऑफ जोसेफ. जैसा मैंने आपको बताया था, जोसेफ एक्सप्लोर्स फ्रस्ट्रेशन इन हिज लाइफ, रिलेशनशिप विथ हिज वाइफ, एंड एंड्स व्हेन ही फाइनली गेट्स एम्प्लॉयमेंट इन आर्मी ड्यूरिंग द सेकेंड वर्ल्ड वॉर. राइट, सो दैट इज अबाउट द थिंग. जोसेफ एक्सप्लोर्स फ्रस्ट्रेशन इन हिज लाइफ, रिलेशनशिप विथ हिज वाइफ, एंड इट द होल नॉवेल इज एक्चुअली टॉकिंग अबाउट हिज अनएम्प्लॉयमेंट कंडीशन. एंड एट द एंड वी कैन वी हैव कम टू नो दैट ही हैज फाइनली got an employment in army during the second world war. So with his employment the novel actually ends. Okay, so that is why dangling vine. Yes, Prabir, Tuhin, good afternoon, welcome. Aaj suman aaj nahi aaya, jyoti bhi nahi aaya. Chalo theek hai. Okay, so next novel is Untouchable. Okay, Untouchable published in 1935. Untouchable published in 1935. क्या बात है गाजी, आप चिकन खा रहे हो बहुत ज्यादा. हेलो कविता, गुड आफ्टरनून, वेलकम. गाजी बहुत सारा चिकन खा रहे लग रहा है. ओके, सो Untouchable published in 1935. ओके ओके चलो कविता आ गए तो ग्रेप्स की बात हो रही है, ठीक है. सो Untouchable पब्लिश्ड इन 1935. यस, इट इज रिटन बाय मुल्कराज आनंद. आप सभी जानते हो बहुत फेमस वर्क है मुल्कराज आनंद का, ठीक है. तो द सेटिंग इज बुलंदशहर, नॉर्थ इंडियन कंटेनमेंट टाउन है बुलंदशहर, ठीक है. यस, सो हेलो साक्षी, गुड आफ्टरनून, वेलकम. यस, हाँ कविता आगे. अच्छा तो चलो, तो सेटिंग इज बुलंदशहर, अ नॉर्थ इंडियन कंटेनमेंट टाउन, ठीक है. तो नॉर्थ इंडिया में सेटिंग है Untouchable का. एंड हु इज द अनटचेबल? बाखा. बाखा इज द अनटचेबल हु क्लीन्स लैट्रीन्स एवरी मॉर्निंग. सो बाखा इज अ वेरी लिटिल बॉय. ही हैज गॉट द जॉब टू किल ऑल द लैट्रीन्स ऑफ द लोकेलिटी. सो बाखा इज कॉन्सिडर्ड एज एन अनटचेबल, ओके, एज अ काइंड ऑफ मार्जिनलाइज बॉय. सो बाखाज जॉब इज टू क्लीन लैट्रीन्स एवरी मॉर्निंग एंड हिज फादर इज वेरी अब्यूसिव. सो मुल्कराज आनंद राइट्स दैट बाखाज डे स्टार्ट्स विद द अब्यूज ऑफ हिज फादर. सो बाखा का दिन की शुरुआत ही होती है उसके पापा की गालियां सुनकर, ठीक है. एंड बाखा हैज थ्रू आउट द डे बाखा हैज दिस ड्यूटी टू डू विच इज टू क्लीन द लैट्रिन्स एवरी मॉर्निंग. सो दैट इज द ड्यूटी ऑफ बाखा एट एनी सीजन एट एनी सर्कमस्टांसेस. सो ये ड्यूटी स्टॉप नहीं होना चाहिए, ठीक है. यस, ओके. सो हिज फादर इज अब्यूसिव. ही गोज टू क्लीन चरत सिंह बाथरूम एवरी डे. सो चरत सिंह इज अ वेरी यू नो वेल्दी पर्सन एंड ही इज अ फेमस हॉकी प्लेयर. ओके, तो चरत सिंह के यू नो लैट्रिन्स को साफ करना उसका एक यू नो इम्पॉर्टेंट काम है. सो ही गोज टू क्लीन चरत सिंह बाथरूम एवरी डे. राइट, नेक्स्ट, एज आई हैव टोल्ड यू दैट चरत सिंह इज अ वेरी फेमस हॉकी प्लेयर. सो ही इज द काइंड ऑफ यू नो बिलोंगिंग टू द अपर क्लास, अपर एक्सलेंस ऑफ द सोसाइटी. सो चरत सिंह इज अ वेरी फेमस हॉकी प्लेयर एंड बाखाज सिस्टर सोहिनी has to stand far away and wait for water. So Mulkraj Anand is here portraying how the untouchables are marginalized. So untouchable hai Sohini, Bakha, inke sare family. To isiliye Sohini jab pani bharne jati hai to usko bhi bahut lambe line mein khade rehna padta hai kyunki wo untouchable hai. तो यू नो रूल्स ये था कि वो डायरेक्टली जाकर कोई कॉल से पानी नहीं ले सकता, कोई पानी भरकर लाएगा और उसकी जो यू नो जग है या फिर जो भी यू नो चीज वो लेकर गई है पानी लेने के लिए तो उसमें कोई पानी पोर कर देगा फिर वो ले जा सकेगा. तो दैट इज नॉट द थिंग दैट यस वी आर यू नो स्टैंडिंग इन अ रो एंड एक के बाद एक आकर कॉल ओपन करके पानी ले जा सके, ऐसा नहीं है. वो कॉल टच नहीं कर सकता, कोई पानी भरकर उसके जग में या फिर उसके पीचर में जब तक ना पोर कर देता तब तक वो पानी नहीं ले जा सकती, ठीक है. सो दैट वॉज द रूल. तो सोहिनी हैज टू स्टैंड फार अवे
So she can't stand in the main row of line for taking water. She has to stand far away and wait for water. तो कई बार ऐसा भी होती है कि उसे पानी नहीं मिलता, और अगर मिलता भी है तो बहुत ही यू नो स्मॉल क्वांटिटी में मिलता है. ठीक है, यस, लाइक ए रियलिस्टिक स्टोरी, एब्सोल्युटली इट इज अ रियलिस्टिक पोर्ट्रेट. तो अब क्या हुआ कि प्रीस्ट कालीनाथ, कालीनाथ जो लोकल टेम्पल का प्रीस्ट है, तो कालीनाथ हेल्प सोहिनी टू गेट वाटर एंड इंस्ट्रक्ट्स हर टू क्लीन द टेम्पल एवरी डे. तो देखो कोई हेल्प कर रहा है उसका भी एक कंडीशन है. तो कालीनाथ बताया कि मैं पानी तो दे दूंगी लेकिन तुझे क्लियर करना होगा टेम्पल को डेली, जो यू नो नियर बाय जो टेम्पल है उसको डेली साफ करना होगा. एंड सोहिनी एग्रीज. नाउ व्हाट हैपेंस दैट व्हेनेवर सोहिनी गोज टू क्लीन द टेम्पल द प्रीस्ट कालीनाथ ट्राइज टू मोलेस्ट हर. ओके, सो दैट वॉज द रियल इंटेंशन ऑफ द प्रीस्ट. सो मूलकरण आनंद इज यू नो अनमास्किंग द होल पीपल who are associated with religion, right? Yes. So later molests her but puts the blame on the girl. So naturally aaj subah ki class mein hi maine feminism padhai thi aapko. To priest Kalinath khud crime kar raha hai lekin wo bata raha hai sabko ki nahi mera koi dosh nahi hai, ye girl aakar mujhe pollute kar diya, ye to untouchable hai to ye mujhe chhu karke matlab mujhe bhi you know in मेरा यू नो बॉडी एंड मेरा माइंड भी पॉल्यूटेड हो गया. तो दैट इज द थिंग. सो लेटर प्रीस्ट कालीनाथ मोलेस्ट सर बट पुट्स द ब्लेम ऑन द गर्ल. एंड अकॉर्डिंग टू आवर सोसाइटी ऑलवेज जितने भी ब्लेम्स हो वो तो गर्ल्स के ऊपर ही आता है. मैं आज सुबह की क्लास में भी आपको पढ़ाया था फेमिनिज्म में कि जो भी यू नो स्कैंडल्स है, जो भी जितना भी नॉर्म्स को वायोलेट करने की बात होती है तो हमेशा उसका जो रिस्पॉन्सिबिलिटी वो गर्ल्स के ऊपर आता है. ठीक है, सो ही पुट्स द ब्लेम ऑन द गर्ल एंड एवरीबॉडी बिलीव्स इट दैट यस सोहिनी इज एन अनटचेबल, सो सोहिनी कैन डू दैट, शी इज एन अनकल्चर्ड गर्ल. ओके, सो शी हैज डन अ लॉट ऑफ क्राइम. सो दैट इज हाउ बखा सिस्टर इज यू नो इंसल्टेड पब्लिकली. एंड व्हाइल प्लेइंग हॉकी अ हाई क्लास बॉय इज इंज्योर्ड. ओके, देन व्हाट हैपेंस दैट बखा फाइनली टेक्स द बॉय होम but his mother accuses him of polluting his child. So again Bakha is receiving the same comment. Bakha takes the boy home for his treatment but his mother accuses him that why have you touched my boy, you are an untouchable. So yes, you are untouchable. So yes, that is the thing. Okay, yes. Untouchables women are also doubly marginalized. Yes Ruby, absolutely. हाँ, तो हाँ लेसना ऐसे करके पोर्ट्रे किया गया कि गर्ल सीड्यूस हिम टू डू सो. एब्सोल्युटली, सो इट इज द होल ब्लेम इज गोज ऑन द शोल्डर ऑफ सोहिनी. बट एक्चुअली सोहिनी डजंट नो एनीथिंग. सोहिनी इज एन इनोसेंट गर्ल एंड सोहिनी को ये काम प्रीस्ट ने ही दिया कि तुम आकर के अगर डेली तुम इस टेम्पल को क्लीन कर दो तो मैं तुम्हें पानी लेने में मदद करूंगा. ठीक है, तो ये प्रीस्ट का ही मानना था लेकिन प्रीस्ट ऐसे तरीके से प्रेजेंट कर रहा है पूरी सीन को कि ब्लेम सोहिनी के ऊपर जा रहा है. यस एब्सोल्युटली. So Bakha takes the boy home but his mother accuses him of polluting his child. So Bakha is very much you know shocked and tired of listening the same thing that polluting someone with one touch I can pollute someone. So Bakha has a very you know mental in that sense inferiority complex in that sense. So at the end Bakha hears the news of the arrival of Mahatma Gandhi and he will remove all plights of Harijan. सो गांधी जी ने हरिजन का कॉन्सेप्ट बताया था, राइट, जो इस तरीके का जो अनटचेबल्स है, जो दलित्स है, उसको गांधी जी ने हरिजन कहा था, राइट, बिकॉज दे आर द यू नो सन्स ऑफ गॉड. सो बाखा एट द एंड देख रहे हैं कि सभी लोग किसी की आने की प्रतीक्षा कर रहे हैं, तो कौन आ रहा है कि महात्मा गांधी आ रहा है और सबका ये बिलीव है कि महात्मा गांधी जब भी आएगा तो वो हमारी सारी प्लाइट्स को रिमूव कर देगा, हरिजन की सारी प्लाइट्स को रिमूव कर देगा. यस, बाखा इज ऑल्सो अनटचेबल. यस एब्सोल्युटली. And then what happens that at the end a solution is given by Mulkraj Anand that modern flush technology can only help all those boys like Bakha. So agar flush technology ko invent kiya jaye, flush technology ko spread kiya jaye, to Bakha jaise bahut sari bacche ki ye jo gandi job hai ye khatam ho jayega. So that was the solution given by Mulkraj Anand ki modern flush technology can only help all those boys like Bakha. Yes. Okay, so that is about Untouchable by Mulkraj Anand. It's a debut novel.
Okay, moving on to next, that is Hullabaloo in Guava Orchard, published in 1998. So Hullabaloo is a very interesting title, right? Hullabaloo का क्या मतलब है? Hullabaloo means हिंदी में आप जो कहते हो कि क्या कहते हैं हिंदी में, खलबली मचा दिया. Yes, yes. So खलबली मचा दिया. तो अ काइंड ऑफ हम कहते हैं ना कि एक ऐसा इंसिडेंट हुआ जिसमें पूरे घर को, पूरे घर में खलबली मचा दिया. तो ये खलबली का जो चीज़ है इसे बताया गया है हलाबलू. हलाबलू इन गुआभा ऑर्चर्ड, पब्लिश्ड इन 1998. ओके, यस. इट इज़ द नॉवल रिटन बाय किरण देसाई, अनीता देसाई की बेटी किरण देसाई. ठीक है. सो द सेटिंग इज शाहकोट इन पंजाब. द सेटिंग इज शाहकोट इन पंजाब. And the novel is talking about the main protagonist, who is Sampath Chawla. Sampath Chawla is the name of the main protagonist, who works in an office. वो एक officer है, Sampath Chawla. लेकिन वो खुश नहीं है अपनी job में. Okay, so he is fed up with his life. The same monotony, the same duty, the same kinds of things are going on. So he feels very monotonous. And now, then he decides to spend some days in the lap of nature. तो वो ये सोच रहा है कि कुछ यू नो डेज वर्क से यू नो छुट्टी लेकर नेचर के लैब पर जाकर वो थोड़ा रिक्रिएशन करेगा. ठीक है, थोड़ा अपने माइंड को रिफ्रेश करेगा. तो ये संपत चावला का डिसीजन है. अब क्या हुआ कि संपत चावला फाइनली गोज टू अ गुआवा ऑर्चर्ड. ठीक है, हाँ, खलबली मची है. हाँ, यस, वही एग्जैक्ट हिंदी वर्ड है हलाबुलू का, खलबली. ओके, यस. Okay, so goes to a guava orchard and sits beneath a tree. So goes to a guava orchard and sits beneath a tree. तो वो एक guava orchard में जा रहे हैं, एक you know beautiful garden में, and वो एक tree के नीचे बैठ जा रहे हैं. ठीक है, so yes, okay. So goes to a guava orchard and sits beneath the tree. Then people mistake him as a prophet. Now, very very similar to the story of guide, right? जब राजू ने you know जेल से बाहर आकर के मालगुडी को छोड़कर वो you know एक abandoned place पर चला गया, abandoned temple पर चला गया, तो सारी गांव का लोग सोचा था कि ये एक महान you know साधु है, महान ज्योतिषी है, महान you know सन्यासी है, जो हमारे गांव में आए हैं, अब हमारी गांव की भला होगी. तो in the same way, when Sampath Chawla, he is a very ordinary man, he has only wanted to take some recreation in the lap of nature. तो वो जब एक you know tree के नीचे बैठा था, तो सारी लोग उसे mistake किया कि वो एक prophet है, वो शायद हिमालय से आया है या फिर कोई दूसरे जगह से आया है. तो he is a kind of you know great orator in that sense. हाँ, so people mistake him as a prophet, and the book is based on a real life story of Kapila Pradhan, who lived under a tree for 15 years. तो ये एक real life story से inspired है. कपिला प्रधान नाम की एक monk थी, और या फिर एक prophet थी, जो एक tree के नीचे 15 वर्ष उन्होंने बिताया था. Okay, so that is Kapila Pradhan. Kapila Pradhan का जो real life story है, उनमें से inspired होके किरण देसाई ने ये story लिखा, हलाबलू इन गुआभा ऑर्चर्ड. Yes. Okay. So that is about this novel, Kiran Desai's debut novel. Okay. चलो ठीक है. अच्छा, खलबली 31st को मचाना. अच्छा, मैंने खलबली वर्ड सही बोला क्या? मतलब खलबली का एग्जैक्ट मीनिंग क्या है? मुझे अभी यही वर्ड याद आया हलाबुलू के लिए. खलबली वर्ड सही है? आप सब बताओ, आप सब हिंदी में बहुत यू नो ज्यादा नॉलेजेबल हो मुझसे. खलबली वर्ड क्या सही है हलाबुलू के लिए? मैं बस ऐसे ही बताया था. सो हलाबुलू मीन्स अ काइंड ऑफ यू नो जो हम क्या कहते हैं, एक शेकिंग इंसिडेंट इन दैट सेंस विच कैन शैटर्स द होल थिंग. दैट इज वाई इट इज हलाबुलू. गुआवा ऑर्चर्ड एक बहुत ही पीसफुल जगह है. वहां पर एक यू नो एक हलाबुलू तैयार हो गया जब संपत चावला आए, तो सभी लोग कहते ना ये प्रॉफिट है, प्रॉफिट है, प्रॉफिट है. सो दैट काइंड ऑफ थिंग. यस, सो चलो. अच्छा, रूपाली ने कहा सही है. हाँ, खलबली मीन्स धूम मचाना. हाँ, दैट काइंड ऑफ थिंग. ठीक है, दैट काइंड ऑफ थिंग ही है हलाबुलू. ठीक है, ओके. सो रूपाली ने कहा है सही है, चलो बड़ी बात है. तो आपके क्लास लेते हुए मेरे हिंदी के नॉलेज भी बहुत बढ़ रहा है, तो ये बहुत अच्छी बात है. ओके, एब्सोल्युटली. सो आई हैव गेस्ट द राइट वर्ड, दैट्स ग्रेट. तो मैं हिंदी में भी बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड होती जा रही हूँ.
अफरा तफरी मीन्स खलबली. अच्छा ठीक है, अफरा तफरी, चलो ठीक है. हाँ वही द सेम काइंड ऑफ थिंग कि एक पीसफुल जगह पर जब कोई हंगामा होता है उसे ही हम कहते हैं खलबली, है ना, हलाबुलू. दैट इज द थिंग. हलाबुलू वर्ड का एक्चुअली कोई यू नो एज सच मीनिंग नहीं है. हलाबुलू मीन्स द काइंड ऑफ यू नो जो शोर शराबा होता है अचानक से एक जगह पर, उसे हम कहते हैं हलाबुलू. ठीक है चलो, कमिंग बैक, कमिंग फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट नॉवल, द टाइगर्स डॉटर, पब्लिश्ड इन 1971. टाइगर्स डॉटर, लुक एट द टाइटल, वेरी इंटरेस्टिंग, टाइगर का डॉटर. ठीक है चलो, अब टाइगर्स डॉटर क्या है. टाइगर्स डॉटर इज अ नॉवल रिटन बाय भारती मुखर्जी. यहाँ पर मुखर्जी कौन है, तुहिन है सिर्फ, है ना. ओके सो यस, भारती मुखर्जी का ये नॉवल है द टाइगर्स डॉटर. दिस इज हर डेब्यू नॉवल. ओके, तारा इज द मेन प्रोटैगनिस्ट हु इज बॉर्न इन कैलकटा बट एजुकेटेड एट वसार कॉलेज इन न्यूयॉर्क. ओके सो तारा इज द मेन कैरेक्टर, तारा इज द मेन फीमेल प्रोटैगनिस्ट, जिसका की बर्थ हुआ था कैलकटा में लेकिन उन्होंने पढ़ाई की थी न्यूयॉर्क में. ठीक है सो यस, इंडियन बॉर्न गर्ल तारा. सो तारा इज बॉर्न इन कैलकटा बट एजुकेटेड एट वसार कॉलेज इन न्यूयॉर्क एंड लेटर इज ऑल्सो मैरिड टू एन अमेरिकन मैन. ओके यस, हाँ मैं तो हूँ. यस yes. तो मैं सोच रही थी कि और कौन है. यस yes, तो तू ही है. ठीक है चलो, हाँ यस yes. सो भारती मुखर्जी का ये नॉवल है. लेटर इज मैरिड, सो द मेन प्रोटैगनिस्ट तारा, दो शी इज एन इंडियन गर्ल बट शी एजुकेटेड इन अमेरिका इन न्यूयॉर्क एंड लेटर शी ऑल्सो मैरिड टू एन अमेरिकन मैन. सो दिस नॉवल इज टॉकिंग अबाउट हर कल्चरल शॉक व्हेन शी विजिट्स इंडिया, मेनली कैलकटा एंड वेस्ट बंगाल ड्यूरिंग पॉलिटिकल अपहीवल. देखो वो बहुत दिनों से अमेरिका में थी और अमेरिका का जो कल्चर है वो बहुत ही अलग है इंडियन के कल्चर से. तो वो बाय बॉर्न एंड ब्रॉट अप वो इंडियन है, लेकिन जब वो अपनी मैरिज के बाद, शादी के बाद जब वो फिर इंडिया आए तो उसे कल्चरल शॉक मिला. क्यों? क्योंकि वो एडजस्ट नहीं कर पा रहे थे इंडियन लाइफ के साथ अमेरिकन लाइफ को. दैट इज वाई शी हैज रिसीव्ड सीवियर शॉक, कल्चरल शॉक व्हेन शी विजिट्स इंडिया. शी इज वेरी मच सरप्राइज टू सी इंडिया and particularly at the time of political upheaval when she visits Kolkata and West Bengal. तो उसको एक बहुत बड़ा झटका लगा क्योंकि अमेरिकन का जो कल्चर है वो ऐसा नहीं है और वो बहुत दिनों से अमेरिका में रहते हुए अमेरिकन के कल्चर को उन्होंने ऑलमोस्ट अडॉप्ट कर लिया था. तो जब वो अचानक इंडिया पर आ रहे तो उसे बहुत ही एक शॉक लगा, वो मैच नहीं कर सका कि ये कौन सी कल्चर है. राइट, दैट इज द थिंग. ओके सो हेलो शुभेंदु, गुड आफ्टरनून. अच्छा घूमिए पड़ेछिलाम. ओके ठीक है তো হ্যাঁ একটু বেশি ঘুমানো হয়ে গেছে, চারটে বেজে গেছে, 3:50. ওকে সো ডিলস উইথ দ্য হার কালচারাল শক হোয়েন সি ভিজিটস ইন্ডিয়া, মেনলি ক্যালকাটা অ্যান্ড ওয়েস্ট বেঙ্গল ডিউরিং পলিটিক্যাল আপহিভাল. ইয়েস, নেক্সট ইজ স্বামী অ্যান্ড ফ্রেন্ডস, ভেরি ফেমাস নভেল বাই আর কে নারায়ণ. ওকে স্বামী অ্যান্ড ফ্রেন্ডস, ओके सो स्वामी एंड फ्रेंड्स इज अ वेरी फेमस नॉवल एंड डेब्यू नॉवल ऑफ ऑलमोस्ट ऑल ऑफ आवर फेवरेट नॉवलिस्ट आर के नारायण. हम सबका फेवरेट है शायद आर के नारायण, राइट. सो आर के नारायण डेब्यू नॉवल, इट इज द पार्ट ऑफ ए ट्रिलॉजी. ट्रिलॉजी मीन्स थ्री नॉवल्स. सो और दो नॉवल्स क्या क्या है, द बैचलर ऑफ आर्ट्स एंड द इंग्लिश टीचर. स्वामी एंड फ्रेंड्स, द बैचलर ऑफ आर्ट्स एंड द इंग्लिश टीचर, इन तीनों नॉवेल से एक ट्रिलॉजी बना. ठीक है तो और दो नॉवेल्स से बैचलर ऑफ आर्ट्स एंड द इंग्लिश टीचर. सो स्वामी एंड फ्रेंड्स, दिस टाइटल इज एक्चुअली गिवन बाय ग्राहम ग्रीन. इट इज गिवन बाय ग्राहम ग्रीन. ये टाइटल ग्राहम ग्रीन ने दिया था, पहले टाइटल कुछ और था लेकिन स्वामी एंड फ्रेंड्स टाइटल ग्राहम ग्रीन का सजेशन था. ठीक है, स्वामीनाथन इज द प्रोटैगनिस्ट, अ स्टूडेंट ऑफ एल्बर्ट मिशन स्कूल. He is a very, you know, leader kind of boy, Swaminathan. And when he meets Rajam, his life is changed because Rajam is the son of a very rich person. Okay. So Rajam is a very good friend of Swami and Swaminathan's life is completely changed when he meets Rajam. Okay.
सो राजम्स फादर इज ट्रांसफर्ड लेटर एंड दस ही लीव स्वामी. सो राजम का फादर जब ट्रांसफर्ड हो गया तो राजम स्कूल को छोड़कर स्वामी को छोड़कर चला गया. ठीक है. लेटर राजम फाउंड मालगुडी क्रिकेट क्लब. ये भी एक क्वेश्चन था PYQ का, मैंने आपको कराया था कि स्वामी एंड फ्रेंड्स में कौन सी गेम का रेफरेंस है, जो गेम सबसे ज्यादा यू नो खेलता था बच्चों, तो वो था क्रिकेट. ऑप्शन था क्रिकेट, फुटबॉल, टेनिस, इस काइंड ऑफ थिंग. तो करेक्ट ऑप्शन था क्रिकेट. मैंने शायद आपको कराया था ये क्वेश्चन, एक साल का PYQ है. ठीक है. तो राजम फाउंड मालगुडी क्रिकेट क्लब एंड आर्कनानन हैज ब्यूटीफुली डिस्क्राइब द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सम बॉयज इनसाइड द एल्बर्ट मिशन स्कूल. तो एक कुछ पर्टिकुलर बॉयज का उन्होंने डिस्क्रिप्शन दिया. फॉर एग्जाम्पल सोमू, सोमू इज द क्लास मोनिटर. ओके. राजम मोनी, मोनी इज नोन एज द माइटी गुड फॉर नथिंग. सो मोनी इज डिस्क्राइब्ड इन दिस वे. देन शंकर, शंकर इज द मोस्ट इंटेलिजेंट बॉय इन द क्लास. एंड सैम्यूअल इज नोन एज पी. सो सैम्यूअल को सब पी बोलकर चिढ़ाते थे. सो दैट इज द टिपिकल स्टोरी ऑफ स्कूल गोइंग बॉयज. एंड आर्कनानन हैज ब्यूटीफुली पोर्ट्रेड ऑल द कैरेक्टर्स. सो स्वामी एंड फ्रेंड्स, स्वामीनाथन एंड द होल टीम ऑफ स्वामीनाथन. सो दैट इज बेसिकली स्वामी एंड फ्रेंड्स, हिज डेब्यू नॉवल. ओके. ओके. सो अगेन आई एम रिक्वेस्टिंग ऑल ऑफ यू, प्लीज गिव अ लाइक एंड डोंट फॉरगेट टू शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स. ओके. सो एक लाइक कर दो सभी ने. ओके. चलो मूविंग ऑन टू नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज द एडिबल वुमन. द एडिबल वुमन पब्लिश्ड इन 1969. द एडिबल वुमन, वेरी इंटरेस्टिंग टाइटल, राइट. इट इज रिटन बाय मार्गरेट ऑटवुड. मार्गरेट ऑटवुड का वर्क है, प्रोटो फेमिनिस्ट वर्क है. ऑटवुड ने खुद कहा था कि ये प्रोटो फेमिनिस्ट वर्क है. तो वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक है. मैंने शायद आपको कभी बताया था इस वर्क के बारे में, तो बहुत शॉर्ट में बताया था, आज थोड़ा डिटेल में बता रही हूँ. अच्छा, गाजी ने ऑलरेडी लाइक कर दिया, चलो ठीक है. तो मैरियन, मैरियन इज द मेन कैरेक्टर हु इज द मार्केट रिसर्चर एंड हु लिव्स एट द टॉप फ्लोर ऑफ द अपार्टमेंट ऑफ पीटर. सो मैरियन एक रिसर्चर है, वो रहती है पीटर का जो अपार्टमेंट है, जो यू नो फ्लैट है, उसके टॉप फ्लोर पर. ठीक है. तो पीटर वो अपार्टमेंट का यू नो मालिक है इन दैट सेंस. तो मैरियन वहां पर रहती है एंड पीटर फॉल्स इन लव विथ मैरियन, राइट. ओके. मंजू ने लाइक कर दिया, ईश्वर ने भी कर दिया. व्हाट इज प्रोटो? प्रोटो मीन्स प्री फेमिनिस्ट इन दैट सेंस, कि फेमिनिज्म से पहले, मतलब एक जो यू नो रिहर्सल काइंड ऑफ थिंग. तो दैट इज प्रोटो. ओके. प्रोटो मीन्स, प्रोटो फेमिनिस्ट मीन्स प्री फेमिनिस्ट इन दैट सेंस, कि फेमिनिज्म का ऑलमोस्ट एक रिहर्सल काइंड ऑफ वर्क है, कि फेमिनिज्म का ऑलमोस्ट मैक्सिमम आइडियाज इस वर्क पर है, लेकिन कंप्लीटली फेमिनिस्ट नहीं है, प्रोटो फेमिनिस्ट है. सो प्री फेमिनिस्ट इन दैट सेंस. ओके. यस. सो पीटर लव्स मैरियन एंड मैरियन हैज अ वेरी पिक्यूलियर साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम. तो मैरियन हमेशा ये फील करती थी कि हर बॉडी एंड हर सेल्फ बिकम सेपरेटेड. सो शी हैज दिस काइंड ऑफ यू नो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम, कि शी फील्स हर बॉडी एंड हर सेल्फ आर गेटिंग सेपरेटेड फ्रॉम ईच अदर एंड शी हैज अ वेरी स्ट्रेंज फीलिंग ऑफ बीइंग ईटन बाय समवन. कोई उसे खा रहे हैं, ऐसे काइंड ऑफ यू नो स्ट्रेंज फीलिंग उसे हो रहा था. वेरी ग्रूसम फीलिंग, मैकाबर फीलिंग, कि कोई आपके बॉडी को कोई खा रहे हैं. ठीक है. स्ट्रेंज फीलिंग ऑफ बीइंग ईटन बाय समवन, मैरियन हैज दैट काइंड ऑफ प्रॉब्लम, राइट. दैट इज व्हाई एडिबल वुमन. सो अ वुमन हु कैन बी एडिबल. ओके. सो द वुमन हु कैन बी ईटन एक्चुअली. यस. ओके. नेक्स्ट इज देन शी स्टार्ट्स अवॉइडिंग सर्टेन फूड्स. तो उसका ये प्रॉब्लम हुआ कि वो जो भी खाना खाते थे, उसके मन में ये फीलिंग होता था कि एज इफ आई हैव बीन ईटन बाय समवन. तो उसके बॉडी को कोई ईट कर रहा है, ऐसे एक यू नो स्ट्रेंज फीलिंग उसके अंदर था. ठीक है. सो शी मेक्स अ स्पॉन्ज केक विच लुक्स लाइक अ वोमन. नाउ दैट इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ साइकोलॉजिकल ट्रॉमा इन दैट सेंस, कि वो एक केक बनाया और वो केक दिखने में एक वोमन जैसा है. तो शी मेक्स अ स्पॉन्ज केक विच लुक्स लाइक अ वोमन. ओके. एंड गिव्स इट टू पीटर टू ईट. तो वो उस केक को बना करके पीटर को दे दिया कि तुम खाओ. And actually she is trying to say that the cake symbolizes her individuality which is destroyed by Peter. Yes. So that is the you know
दैट इज व्हाई आई एम सेइंग दैट इट इज द प्रोटो फेमिनिस्ट वॉर. तो देखो फेमिनिज्म का कुछ कुछ आइडिया है ना. तो मैरियन ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये केक जो एक सिंबल सिंबलाइज कर रहा है मेरी इंडिविजुअलिटी को. तो पैट्रियार्कल सोसाइटी में रहकर मेरी इंडिविजुअलिटी नहीं रही और वो आपकी वजह से डिस्ट्रॉय हो रहा है. ठीक है, तो आप मेरी इंडिविजुअलिटी को डिस्ट्रॉय कर रहे हो, आप मुझे खा रहे हो. इन दैट सेंस माई बॉडी एंड माई सेल्फ इज सेपरेटेड, सो माई सेल्फ हैज नो आइडेंटिटी, ओनली माई बॉडी इज बींग इटन बाई यू. सो सम काइंड ऑफ फेमिनिस्ट सिंबल्स है. ठीक है, यस. सो ट्राइज टू मेक हिम अंडरस्टैंड दैट केक दैट द केक सिंबलाइजेस आर इंडिविजुअलिटी विच इज डिस्ट्रॉयड बाई पीटर. ओके, एंड इट इज टॉकिंग अबाउट द कैनिबलिस्टिक नेचर ऑफ ह्यूमन रिलेशनशिप. दैट इज वाई इट इज प्रोटो फेमिनिस्ट. सो एक कैनिबलिस्टिक फीलिंग है कि एक यू नो पर्सन और एक पर्सन को खा रहे हैं. इन दैट सेंस दैट काइंड ऑफ फीलिंग. ओके, सो इट इज टॉकिंग अबाउट सम कैनिबलिज्म कैनिबलिस्टिक नेचर ऑफ ह्यूमन रिलेशनशिप. अच्छा, स्पॉन्जी केक खूब शादु विल प्रिपेयर. यस, ओके, सो दैट इज द थिंग. मूविंग ऑन टू नेक्स्ट वर्क, दैट इज गो टेल इट ऑन द माउंटेन. गो टेल इट ऑन द माउंटेन पब्लिश्ड इन 1953. गो टेल इट ऑन द माउंटेन. सो दिस इज द वर्क रिटन बाय जेम्स बॉल्डविन. इट इज सेमी ऑटोबायोग्राफिकल. ओके, जेम्स बॉल्डविन का वर्क है सेमी ऑटोबायोग्राफिकल. इट ओपन्स विथ जॉन ग्रीमस. जॉन ग्रीमस प्रोटैगनिस्ट है. जॉन ग्रीमस इज 14th बर्थडे एंड एंड्स विथ द इवनिंग ऑफ द सेम डे. सो वन डे सेटिंग है यूलिसिस की तरह, है ना. एक पर्टिकुलर डे में 24 आवर्स में जो जो इंसिडेंट हुआ, जैसे यूलिसिस में भी था, राइट. 16th जून का जो डेट है उस डेट में जो जो घटनाएं घटी लियोपोल्ड ब्लूम और स्टीफन डेडेलस के लाइफ में, उसको डिस्क्राइब किया गया यूलिसिस में. इन द सेम वे यहाँ पर भी एक दिन के बारे में बात हो रही है जो कि था ग्रीमस का बर्थडे. जो मेन प्रोटैगनिस्ट है उसका बर्थडे था, 14th बर्थडे. एंड इट एंड्स विद द इवनिंग ऑफ द सेम डे. तो स्टार्ट हुई बर्थडे के दिन में, सुबह के टाइम में, और उस दिन का ही जो अंत है इवनिंग में नॉवेल भी एंड हो गया. ठीक है, सो वन डे सेटिंग. Now, on his birthday, his mother Elizabeth gives him some money so that he can enjoy with his friends. So, uske mummy ne, Elizabeth ne, Elizabeth has given him some money. Okay, because it is your birthday, so if you want to enjoy with your friends, if you want to enjoy the day by yourself, so you can do that. This is the, you know, this is the money which I am giving to you. Okay, ma'am, English literature and Indian English literature are mixed today. हाँ गाजी, आज mixed ही है almost, क्योंकि आज debut novels की मैं बात कर रही हूँ, तो debut novels from all literatures. Okay, इसलिए mixed है. ठीक है, yes. So his mother Elizabeth gives him some money so that he can enjoy. So it is not 50. Okay, it is so that he can enjoy about your he can enjoy according to his own wish. Okay, now his mother wants him to prosper materialistically, but his father disapproves. His mother, which means Grimace's mother Elizabeth, wants him to prosper materialistically, but his father disapproves. Okay, then what happens that his teacher Eliza, एलिजाबेथ उसकी मदर का नाम है और एलिजा उसका टीचर का नाम है उस बच्चे का. ठीक है, एलिजा उसके स्कूल टीचर है. वो एडवाइस किया प्रीमस को कि आप सेल्वेशन का पाथ चुन लो, तो आप रिलीजियन के फील्ड में जाओ, आप सेल्वेशन का पाथ चुन लो. ये उसका टीचर ने उसे एडवाइस दिया. ठीक है, द नॉवेल इज डिवाइडेड इंटू 3 पार्ट्स. तो सभी लोग ने बहुत सारी एडवाइसेस दे रहे ग्रीमस को ऑन हिज बर्थडे. And it is divided into 3 parts. So at the end, what happens? It is revealed that John is the son of Elizabeth's lover, Richard. Okay, so Elizabeth's current husband is not the father of John. John is actually the illegitimate, son of Elizabeth. Okay, her mother. And everybody confesses their sins at the end to achieve the path of salvation. Okay? So that is how the novel ends. सबने अपना अपना सीन को confess किया. जो जो गलतियां सब सबने की थी वो सबने कॉन्फेस किया. एंड दैट इज हाउ द नॉवेल एंड्स. गो टेल इट ऑन द माउंटेन.
Yes, moving on to next novel, that is The Bluest Eye, published in 1970. The Bluest Eye. Yes, so it is a very important novel written by Toni Morrison. Toni Morrison ko aap sab jante ho jis novel ke liye beloved, right? Yes, beloved. So Toni Morrison ka ye novel tha. Haan, shocking ending hai, absolutely. So shocking ending hai. So yes. अच्छा तो ईश्वर और रूबी के बीच में कोई डिबेट चल रहा है बहुत ओके सो आर्टिकल 15 के बारे में डिबेट चल रहा है अच्छा चलो ठीक है ओके सो आर्टिकल 15 के बारे में इन दोनों के बीच में डिबेट चल रहा है चलो तो बहुत सारी टॉपिक्स आ रही है क्लास में ओके सो इट इज रिटन बाय टॉनी मॉरिसन ठीक है टॉनी मॉरिसन का ये डेब्यू नॉवल था द ब्लूएस्ट आई एंड द सेटिंग इज लोरेन इन ओहियो हर होम टाउन सो टॉनी मॉरिसन का होम टाउन था ओहियो ओहियो का ही एक प्लेस था लोरेन नाम कर उसमें इस नॉवल का सेटिंग है ठीक है यस सो सेटिंग इज लोरेन और ओहियो हर होम टाउन सो द मेन कैरेक्टर इज एन अफ्रीकन अमेरिकन गर्ल जिसका नाम था पेकोला ओके सो यस अफ्रीकन अमेरिकन गर्ल पेकोला हाँ यू नो यस लक्ष्मी यस थॉमस हार्डी ऑल्सो रोट दिस टाइटल थॉमस हार्डीज नॉवल इज टाइटल्ड एज अ पेयर ऑफ ब्लू आईज अ पेयर ऑफ ब्लू आईज हाँ ऑलमोस्ट सिमिलर अ पेयर ऑफ ब्लू आईज ये टाइटल था हार्डी के नॉवल का यस यू आर राइट गो टेल इट ऑन द माउंटेन ये सच ए टाइटल हाँ सुभेंदु ऐसा ही टाइटल है यस सो हाँ ए पेयर ऑफ ब्लू आईज ये हार्डी का नॉवल था और द ब्लूएस्ट आई ये टॉनी मॉरिसन का है हाँ ऐसा ही टाइटल है गो टेल इट ऑन द माउंटेन सो यस सो अफ्रीकन अमेरिकन गर्ल पेकोला हु इज द मेन कैरेक्टर पेकोला इज कॉन्स्टेंटली रिमाइंडेड ऑफ हर अग्लीनेस एंड हर डार्क स्किन एंड एज अ रिजल्ट ऑफ दैट शी डेवलप्स एन इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स एंड विशेस टू हैव ब्लू आईज विच आर द सिंबल्स ऑफ ब्यूटी सो ये वही बात फिर से कहना पड़ेगा कि जो यू नो ब्यूटी का कॉन्सेप्ट ठीक है जो ब्लैक ब्यूटी आप सबने कल मैंने पढ़ाई थी कि ब्लैक कलर कभी ब्यूटी के साथ एसोसिएट नहीं किया जाता ब्यूटी इज ऑलवेज एसोसिएटेड विथ फेयरनेस वही सेम एड मैं फिर से नहीं बताऊंगी वो सेम फेयर एंड लवली ग्लो एंड लवली का एड तो वो एड क्यों चलता है क्योंकि हमारी कॉन्सेप्ट ये है कि फेयरनेस इज इक्वल टू ब्यूटी ओके सो फेयर इज इक्वल टू ब्यूटी दैट इज अवर कॉन्सेप्ट वी एक्चुअली यू नो मेड द टू थिंग्स ऑलमोस्ट सिमिलर राइट सो यहाँ पर क्या बात की जा रही है ब्लूएस्ट आई की ब्लू आई की तो ये यू नो बिलीफ था उस टाइम में फॉरेनर्स के लिए कि वो फेयर तो होंगे ही लेकिन उसका जो ब्लू आईज है वो बहुत जरूरी है अगर ब्लू आईज होगा तो ये माना जाएगा कि वो बहुत ही ब्यूटीफुल है एंड वो बहुत ही यू नो हाई क्लास सोसाइटी से बिलोंग करते हैं ठीक है तो ब्लूएस्ट आई पेकोला इज इन सर्च ऑफ ब्लूएस्ट आई सो पेकोला इज इन अफ्रीकन अमेरिकन गर्ल शी इज अ वेरी ऑर्डिनरी गर्ल शी डजंट हैव सो मच फेयरनेस हर स्किन इज डार्क एंड ऑब्वियसली शी हैज नो ब्लू आई एंड दैट इज वाई वेर एवर शी गोज शी इज कॉन्स्टेंटली रिमाइंडिंग ऑफ द सेम अग्लीनेस दैट यस यू आर अग्ली यू हैव नो यू हैव यू डोंट हैव एनी ब्लू आई सो दैट मीन्स दैट यू आर अ वेरी लो क्लास वुमन ओके सो ये सब सुनते सुनते पेकोला इज सफरिंग फ्रॉम इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स एंड पेकोला लॉन्ग्स फॉर ब्लू आईज ओके विच आर द सिम्बल्स ऑफ ब्यूटी विच आर द कंटेम्पोररी सिम्बल्स ऑफ ब्यूटी कि आईज ब्लू होना चाहिए तो पेकोला ढूंढ रहे हैं कि कहाँ पर ब्लू आईज मिले ताकि मैं भी थोड़ा खूबसूरत दिख सकूं दैट इज द थिंग ब्लू आईज हिप्नोटाइज मैनू इट इज अ पंजाबी सॉन्ग अच्छा हमने ओके सो हाँ ब्लू आईज को कंसिडर किया जाता है बहुत ही यू नो काइंड ऑफ सिग्निफिकेंट कॉम्पोनेंट ऑफ ब्यूटी इन दैट सेंस मेनली फॉर दोज गर्ल्स हु आर वेरी फेयर एंड ब्लू आईज ऑल्सो सिग्निफाइज सम एरिस्टोक्रेटिक लीनियज ओके यस तो नेक्स्ट इज ग्रीमस पब्लिश्ड इन 1975 ग्रीमस Grimas is also a very peculiar novel written by Salman Rushdie. So, Flapping Eagle is the young man who is the protagonist. So, Flapping Eagle becomes immortal after drinking a magic fluid. Okay, my cousin has. Acha, blue eyes. okay, so yes. So, Flapping Eagle is a young man who becomes immortal after drinking a magic fluid.
And he wanders the earth for 777 years, 7 months and 7 days. Very peculiar novel by, you know, Salman Rushdie. कि ये जो फ्लैपिंग ईगल है ये पूरी अर्थ में यू नो ट्रैवल किया इतने वर्षों से 777 ईयर्स 7th month एंड 7 day. ओके, ही इज इन सर्च ऑफ हिज इमॉर्टल सिस्टर. ही इज इन सर्च ऑफ हिज इमॉर्टल सिस्टर एंड देयर इज अ रेफरेंस टू काफ आइलैंड व्हिच इज द आइलैंड ऑफ द इमॉर्टल्स. सो दिस इज अ काइंड ऑफ वेरी यू नो पिक्यूलियर नॉवल रिटन बाय सलमान रश्दी जो उसका डेब्यू नॉवल है. ठीक है, सलमान रश्दी का मोस्ट फेमस नॉवल आप सभी जानते हो मिडनाइट चिल्ड्रन, जो बुकर, जिसको बुकर मिला, बुकर ऑफ बुकर्स मिला, बेस्ट ऑफ बुकर्स मिला. ओके, सो बहुत सारी अवार्ड्स मिले मिडनाइट चिल्ड्रन को. राइट, तो ग्रीमस इज हिज डेब्यू नॉवल. ओके, यस. ओके, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट. Such a Long Journey, Such a Long Journey, published in 1991. Okay, ma'am, can you tell us a little about Rushdie's satanic verses? हाँ रूबी, मैं जरूर बताऊंगी, लेकिन इस क्लास में नहीं, अभी बहुत सारी नॉवेल्स बाकी हैं. ठीक है, तो जब इंडिया लिटरेचर की क्लास होगी मैं सलमान रुश्दी के ऊपर एक सेपरेट क्लास जरूर लूंगी, उस पर मैं डिटेल में बता दूंगी. ठीक है, यस, सैटनिक वर्सेस. ओके, दिस इज वेरी कॉन्ट्रोवर्शियल नॉवेल एक्चुअली, बहुत सारी बैंस हुए. ठीक है, that is the thing. Yes, so Such a Long Journey, published in 1991, right? Such a Long Journey, this is the novel written by Rohinton Mistry. Okay, Such a Long Journey, published in 1991, this is the novel written by Rohinton Mistry. Okay, the setting is in Khodabad building in Mumbai. Okay, so Khodabad building mein set hai Mumbai ka. So अच्छा, तो सभी बता रहे हैं सैटनिक वर्सेस के बारे में बताने के लिए. अच्छा, तो सैटनिक वर्सेस, ओके, तो थोड़ा बता देती हूँ. सैटनिक वर्सेस वाज पब्लिश्ड इन 1988. तो ये रश्दी का 4th नॉवल था. ठीक है, एंड इट इज यू नो इंस्पायर्ड बाय द लाइफ ऑफ मोहम्मद एंड इट इज मेनली यू नो सम काइंड ऑफ मैजिक रियलिस्टिक एलिमेंट्स वर देयर. And the book is very, very, you know, the book was banned in India because it was thought that it is actually satirizing or, you know, a kind of disgust statement for the Muslims. That is why it is banned. Okay. So it has some magic realistic elements. And Saladin Chamcha and Gabriel Farista and Saladin Chamcha, they are the two protagonists. Gabriel Farista and Saladin Chamcha. Very, very, you know, some kind of you know funny title. So ये सोचा गया था कि ये book जो है वो Muslims के you know satirize कर रहे Muslim community को, इसलिए इस book को ban कर दिया गया. ठीक है, तो the whole novel is talking about that satanic verses. इसका you know इसमें dream sequence भी है, magic realism भी है, बहुत सारी चीज़ें हैं. ठीक है, and it was actually nominated for Booker Prize but couldn't own in that sense. Okay, so 1988 का जो Booker Prize का जो list था उसमें इस novel था, लेकिन Peter Carey's Oscar and Lucinda ने जीत लिया उस साल, तो इस novel नहीं जीत पाए, लेकिन वो था. And it is a very controversial novel, often banned. Okay, that is the thing. Yes, Satanic Verses. Satanic Verses is actually referring to the verses of Quran. So as it is a direct you know jolt towards the Muslim religion, तो कुरान शरीफ को satirize किया गया था इस novel में, इसलिए इसको ban कर दिया गया. तो satanic verses is referring to a group of Quranic verses, कुरान शरीफ का जो verses है. तो यही है इस novel के बारे में, मैं बहुत brief में बता रही थी. Okay, so coming back to, हाँ, एक फतवा जारी कर दिया गया. Yes, fatwa means a kind of ban because it is satirizing the Muslim community. It is you know attacking the sentiments of Muslim community. क्योंकि कुरान के verse को satanic verse कहा जा रहा है, तो देखो ये कितना बड़ा insult है ना. Yes, can't read here. Okay, so that is the thing. That is why this novel is banned. It is very controversial. Okay, so yes, so Rohinton Mistry, coming back to this novel, Rohinton Mistry का ये novel था Such a Long Journey. Okay,
such a long journey. Gustav Nobel is the protagonist. Wants his son Sohrab to attend IIT, but Sohrab is an artist at heart. Banerjee Bandit in West Bengal. Acha, West Bengal. Okay. So yes, Gustav Nobel is the protagonist. So Gustav Nobel wants his son Sohrab to attend IIT, but he is an artist at heart. Okay, he is an artist at heart. तो सोहराब को वो आईआईटी में पढ़ाना चाहता है, लेकिन उसका बेटा तो एक आर्टिस्ट है. एंड मेजर जिमी राइट्स अ लेटर टू हिज फ्रेंड गुस्ताद टू डिपॉजिट कैशेस टू अ फेक बैंक अकाउंट. सो गुस्ताद इज ट्रैप्ड ओके बाय मेजर जिमी. तो मेजर जिमी उसका फ्रेंड है, तो उन्होंने एक लेटर लिखा कि एक कोई कुछ कैश को डिपॉजिट करने के लिए जो बैंक अकाउंट में, वो बैंक अकाउंट फेक था. राइट, यस. सो गुस्ताद इज सस्पेक्टेड एज अ टेररिस्ट एंड देयर इज सम ट्यूमल्टस सिचुएशन अराइजिंग. And finally, at the end, the father and son reconciles and Sohrab saves his father from insult. So that is, yes. So that is the thing of, you know, sorry, that is the theme of this novel, Such a Long Journey. Okay, moving on to next novel, that is Catch 22. Very interesting title, Catch 22, published in 1961. Joseph Heller ka novel tha. Catch 22, written by Joseph Heller. It is a satirical novel set during 1942 to 1944. Okay, it deals with the experiences of Captain John Yossarian. Captain John Yossarian is the main protagonist. Who is Yossarian? Yossarian is the US Army Air Force B-25 bombardier. तो ये commander की जो you know segment होता है उसका number है B-25. तो वो Air Force की commander थी, B-25 bombardier. ठीक है? Okay. So it exposes the absurdity of and the struggle of John and other militaries to maintain their sanity so that they can return home. So Catch 22 is actually a kind of novel which is describing how the war is, you know, making absurd the lives of all the people, and how the soldiers, how the commanders in every forces, they are trying their best to maintain their sanity, to maintain their, you know, reason and logical brain so that they can return home safely. तो वो इनसेन ना हो जाए इसके लिए वो स्ट्रगल कर रहे हैं. सो वार कैन मेक एनी सोल्जर इनसेन. ओके, सो कुछ भी हो जाए लेकिन उसके माइंड का सैनिटी रहना चाहिए. तो ये एक बहुत बड़ा स्ट्रगल है सोल्जर्स का कि वो बैटल फील्ड में है तो फाइट कर ही रहा है, लेकिन मेंटल भी एक फाइट चल रहा है सैनिटी को ना लूज होने देने के लिए. ठीक है, यस, दैट इज द थिंग. कैच 22, यस, कैच 22 इज द टाइटल ऑफ द नॉवल. कैच 22 एग्जैक्टली क्या सिचुएशन है मुझे भी नहीं पता, तो फिर सर्च करना होगा. बस टाइटल ही यही है, कैच 22. आई थिंक इट इज मेनली एसोसिएटेड विथ सम यू नो मिलिटरी टर्मिनोलॉजीज, कुछ हो सकता है. तो मुझे एक बार चेक करना होगा कैच 22 का एग्जैक्ट कोई मीनिंग है या नहीं. दैट इज द थिंग. ओके, हेलो गुरलाल, गुड आफ्टरनून, वेलकम, थैंक यू. ओके, सो नेक्स्ट इज द ग्रास इज सिंगिंग. द ग्रास इज सिंगिंग पब्लिश्ड इन 1950. The Grass is Singing. This is a novel written by Doris Lessing. आप सभी Doris Lessing को जानते हो कि इस novel के लिए The Golden Notebook. Doris Lessing का ये debut novel था The Grass is Singing. Okay. The title is taken from Westland. Very important thing. Maybe Westland का जो book 5 है उसमें से. What the Thunder Said. उसमें से ये title लिया गया. ठीक है? Yes. Title is taken from the Westland. The setting is Southern Rhodesia, which is now known as Zimbabwe. जिम्बाब्वे में नॉवल का सेटिंग है. द नॉवल ओपन्स विद अ न्यूज़पेपर कटिंग कन्वेइंग द डेथ ऑफ मेरी टर्नर एंड देन टेल्स हर लाइफ स्टोरी. सॉरी, टाइपिंग मिस्टेक्स आर हियर. देन टेल्स हर लाइफ स्टोरी. सो द नॉवल ओपन्स विद द डेथ ऑफ द मेन कैरेक्टर हु इज मेरी टर्नर. तो ये एक न्यूज़पेपर की कटिंग है जहां पर ये यू नो न्यूज़ आई है कि मेरी टर्नर का डेथ हो गया. एंड देन इन फ्लैशबैक द ऑथर इज नरेटिंग द होल स्टोरी. The author is narrating her life story. So Mary Turner है कौन? Mary Turner is a worker in a office. Okay, so वो बहुत ही independent woman है. But her friend teases her as a sexless woman. So her friend often teases her because she has not yet married. So that is why her friend teases her that she is a sexless woman.
सो जस्ट टू अवॉइड द काइंड ऑफ इंसल्ट मेरी ने क्या किया, मेरी फाइनली डिसाइड्स टू मैरी अ मैन कॉल्ड डिक टर्नर. नाउ डिक टर्नर इज ऑल्सो इन ए हरी टू मैरी बिकॉज ही इज वेरी लोनली. सो डिक टर्नर इज सफरिंग फ्रॉम लोनलीनेस, दैट इज वाई ही इज वेरी ईगर टू मैरी. सो फाइनली ही ऑल्सो एग्रीज एंड दिस वुमन मेरी फाइनली मैरिज डिक टर्नर. बट दे आर वेरी कोल्ड एंड बैरन कपल. सो देयर इज नो रोमांस इन बिटवीन देम, देयर इज नो काइंड ऑफ वार्म्थ ऑफ रिलेशनशिप बिटवीन देम. So they are just living together. That is the thing. Okay. Then what happens that Dick Turner employs some black natives to work in his farm. Dick Turner has a farm. So he has employed some black natives there to work. But Mary treats them with contempt. So Mary doesn't like those black natives. She has some stereotypical ideas related to black people. So she always treats them with contempt. And the farm deteriorates and they finally die. So the black natives actually, the black natives finally revolted against the barren couple, against the, particularly the man, Dick. And then the whole farm deteriorates, the whole farm destroys, and they also finally die at the end. Yes, that is the end of the novel. Yes. Moving on to next, that is The Naked and the Dead, published in 1948. Okay. The Naked and the Dead. This is a novel written by Norman Mailer. Norman Mailer ka ye novel hai. It deals with a platoon of 13 American soldiers who are stationed on an island called Anopopi in the Pacific. Okay. So a group of American soldiers who are stationed on an island called Anopopi. This is the setting. Individual characterization of each soldier is given. So there are four parts: Wave, Argyll and Mold, Plant and Phantom, and Wake. So Norman Mailer ka novel, The Naked and the Dead. Yes. Okay. So next is In the Castle of My Skin, published in 1953. In the Castle of My Skin, this is a novel written by George Lamming. And the title is very important. It is taken from Derek Walcott's work, Epitaph for the Young, 12 Cantos. So that is one a poem written by Derek Walcott, jisme se ye title ko liya gaya. Aur ek line tha, You in the castle of your skin, I the swineherd. So in line se is title ko liya gaya, In the Castle of My Skin. Okay. And the protagonist name is G. So only G is mentioned. G is the name of the protagonist. Okay, G. And it is talking about his life story, G's life story. Okay, yes, by George Lamming. So the setting is 1930s and 40s, Carrington Village in Barbados, Lamming's hometown. It is talking about some incidents happening in Barbados, which is Lamming's hometown. Okay, moving on to next. Total 40 novels, 38 chal raha hai, theek hai? So Many Hungers, published in 1947. So Many Hungers is a novel written by Bhavani Bhattacharya, right? It is set in the context of man-made Bengal famine in 1943. And it deals with many types of hunger. So Many Hunger, not only famine means hunger associated with food, scarcity of food. But it is not only the scarcity of food, but it also some another hunger. For example, hunger for money and hunger for sexuality, which is also depicted in Jayanta Mahapatra's poem Hunger. Jayanta Mahapatra's very famous poem Hunger mein yahi baat kahi gayi hai. Yes, Bengal famine of 1943. Yes, so that is the main setting, but that it is not only talking about scarcity of food, but almost all kinds of hunger, including money and sexuality, that is also described. Okay. Next, 39, Neuromancer, published in 1984. Neuromancer is a novel written by William Gibson, and it is the first work in the cyberpunk genre. First work in the cyberpunk genre. Case is the main protagonist. Okay. So cyberpunk genre mein kya hota hai ki technical intelligence, artificial intelligence ka intelligence ki baat hoti hai. Theek hai? Yes. So Case is the protagonist, an unemployed computer hacker who is hired by Armitage. So it is the story of computer hacker. Okay. His team friend is Molly, and they plan to perform a set of crimes on the space station called Freesite, where Tessier Ashpool family lives.
टेशियर एस्पुल फैमिली के पास जो उसके उस फैमिली के अंदर कुछ क्राइम करने का ये लोग सोच रहे हैं. तो इट इज बेसिकली एसोसिएटेड विद द साइबर क्राइम जॉनर. ओके, साइबर क्राइम नॉवेल है ये, साइबर क्राइम रिलेटेड. सो दे क्रिएट टू आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसेस, विंटरम्यूट एंड न्यूरोमांसर, AI जिसको हम शॉर्ट में कहते हैं AI, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. ओके, एंड द नॉवेल एंड्स विद केस लिविंग इन अ न्यू वर्ल्ड वेयर दीस AIs हैव अनलिमिटेड पावर्स. सो केस इज गेटिंग अनलिमिटेड पावर्स फ्रॉम दीज टू दीज टू आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसेस. So that is about Neuromancer. Okay, moving on to next novel, that is Under the Net. This is the last novel of today, Under the Net. Okay, so it is the novel written by Irish Murdoch. Irish Murdoch ka ye novel hai, Irish Murdoch. Okay, it talks about the struggle of a young writer, Jack Donagh. Jack Donagh is the young writer whose struggle is mentioned in this novel, and the net here refers to net of abstraction. So ye koi concrete net nahi hai, ye ek abstract net hai, ek abstract confinement. Okay, an abstract form of struggle of this writer that is described here, right? Okay, so there are also some other debut novels I have listed here, you can search for it. Walter Scott's Waverly, Thomas Hughes, Tom Brown's School Days, Joyce's Portrait, Hemingway's Sun Also Rises, J.D. Salinger's Catcher in the Rye, Achebe's Things Fall Apart. ये बहुत ही famous debut novels हैं, आप इनके बारे में भी पढ़ सकते हो. Kingsley Amis's Lucky Jim, Golding's Lord of the Flies, Adiga's White Tiger and Sylvia Plath's The Bell Jar. Okay, तो कुछ novels के बारे में मैं already बता चुकी हूँ कुछ कुछ class में, और कुछ novels new हैं, तो आप ये अपने आप से पढ़ सकते हो, ठीक है? ओके, सो दीज आर सम ऑफ द लिस्ट ऑफ वेरी फेमस डेब्यू नॉवल्स. और भी बहुत सारे डेब्यू नॉवल्स हैं, मैं जो बहुत ही फेमस है उनको उस नॉवल्स का डिस्क्रिप्शन दिया, ठीक है? सो यस, दैट इज द एंड ऑफ टूडेज क्लास. एंड सो काफ़ी स्टूडेंट्स बाद में ज्वाइन किया, इसलिए मैं फिर एक बार कह रही हूँ कि कल और फ्राइडे, ओके, 31st December एंड 1st January कोई लाइव क्लासेस नहीं होगी यूट्यूब पर. ओके, नो लाइव क्लासेस ऑन यूट्यूब. दिस इज एन अनाउंसमेंट फॉर ऑल ऑफ यू, नो लाइव क्लासेस ऑन यूट्यूब. अनअकैडमी ने हमको छुट्टी दिया इस 2 दिन के लिए, ठीक है, 31st December एंड 1st January. सो कोई भी लाइव क्लासेस नहीं होगी यूट्यूब पर, लेकिन आपको रिकॉर्डिंग्स मिल जाएगा. फॉर एग्जाम्पल, कल टुमारो एट 3 PM आपको एक रिकॉर्डिंग मिलेगा, इसी टाइम पर रिकॉर्डिंग मिलेगा, ठीक है? एंड आपको 1st January भी 3 PM पर एक रिकॉर्डिंग मिल जाएगा, ठीक है? लेकिन लाइव क्लासेस नहीं हो. ओके, दैट इज द थिंग. तो ये आप सभी को बताना था कि कल और 1st January कोई भी लाइव क्लासेस नहीं होंगी यूट्यूब पर, ठीक है? इस चैनल पर भी नहीं, और लेट्स क्रैक NTUGC नेट पर भी नहीं, ठीक है? तो आप सब रिकॉर्डिंग सेशन देख लेना, इसी टाइम पर रिकॉर्डिंग सेशन भी अवेलेबल होगा, ठीक है? 3 PM में आप इस चैनल पर देख लेना, और 8 PM में उस चैनल पर देख लेना, ठीक है? हाँ, हैप्पी न्यू ईयर टू ऑल ऑफ यू. तो हैप्पी न्यू ईयर के बाद ही आपके साथ मेरी मुलाकात होगी, तो वो होगी सैटरडे में. तो लाइव क्लास सैटरडे में नेक्स्ट होगी, ठीक है? और इनके बीच में अगर स्पेशल क्लास मैं पब्लिश करूंगी तो मैं आपको बता दूंगी टेलीग्राम चैनल में, ठीक है? स्पेशल क्लास अगर होगी तो आपको लिंक मिल जाएगी, लेकिन यूट्यूब पर लाइव क्लासेस नहीं है, ठीक है? ओके, सो दैट इज द थिंग आई वॉन्ट टू से. थैंक यू वेरी मच. सो अगेन आई एम रिमाइंडिंग यू, प्लीज ज्वाइन दिस टू द लिंक्स ऑफ दिस टू टेलीग्राम चैनल्स. यस, थैंक यू ऑल ऑफ यू, एंड यस, वेरी वेरी हैप्पी न्यू ईयर टू ऑल ऑफ यू. सो यस, दिस इज माई रेफरल कोड, यू कैन यूज इट टू अनलॉक योर फ्री क्लासेस ऑल्सो, एंड इफ यू यूज इट यू कैन गेट 10% डिस्काउंट इन योर ओवरऑल प्राइस. सो यस, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू ऑल. सो यस, हैप्पी न्यू ईयर इन एडवांस, हैव अ नाइस डे. अच्छा, तो आज 8 PM पर जरूर आ जाना, आज 8 PM पर क्लास है रेटोरिक्स प्रोसोडी का, ठीक है? तो रेटोरिक्स का, सॉरी नॉट टुमारो, टुडे एट 8 PM, आज 8 PM पर तो क्लास है, ठीक है? आज 8 PM पर क्लास है, आज आप आ जाना आज 8 PM पर. और वो है रेटोरिक प्रोसोडी, जो टॉपिक्स मैंने स्टार्ट की थी उस चैनल पर, लेट्स क्रैक NTUGC नेट चैनल पर, वो खत्म नहीं हुआ. तो उसके बीच में मैं कल्चरल स्टडीज को स्टार्ट कर दिया था, तो वो अधूरा ही रह गया, तो वो कंप्लीट हो जाएगा आज की और रिकॉर्डिंग्स के क्लास में भी. तो आज 8 PM पर आ जाना उस चैनल पर रेटोरिक्स प्रोसोडी के क्लास में, ठीक है? ओके.
Yes, thank you all, everybody. Happy New Year. Okay, so stay blessed. Have a nice day. Bye bye.